الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان زین رضوی حاضر ہوں سنی چینل کے حوالے سے پروگرام تفسیر قرآن لے کر جس میں سورہ دہر کی آیات کی تفسیر بیان کی جا رہی ہے جس میں ہمارے ساتھ مسلسل ساتھ دے رہے ہیں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا ممتاز جعفر صاحب قبلہ. آج کی نشست 29ویں نشست ہے جس میں آیت نمبر 30 ہے جس کی تفسیر حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا ممتاز جعفر صاحب قبلہ تفسیر بیان کریں گے. آپ تمام مومنین سے گزارش کریں گے کہ اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ضرور شیئر کریں, کیونکہ یہ پروگرام مختصر رہتا ہے تو اس میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آغا کا استقبال کرتے ہیں اور اس پروگرام کو شروع کرتے ہیں. آغا السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تمام ناظرین کی طرف سے اور تمام حسینی چینل ٹیم کی طرف سے استقبال کرتے ہیں آپ کا اور شکر گزار ہیں کہ مسلسل وقت آپ دے رہے ہیں. جیسا کہ یہ مختصر پروگرام ہوتا ہے آغا, میں شروع سے بھی کہتا آ رہا ہوں, اور اس میں کیونکہ آج یہ آخری پروگرام ہے اور اس میں کئی باتیں ہیں جو ہونا ہیں, تو 30ویں آج آیت ہے, اور کیونکہ پچھلی نشست میں جو کہ 28 اور 29 آپ نے بیان کی تھی, آج 30ویں آیت کو آپ بیان کریں گے تفسیر اس کی, تو میں چاہوں گا کہ بسم اللہ کریں تاکہ مومنین اس سے استفادہ. لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والحمد لله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد, اعزائي گرامی, سورہ دہر کی آیت نمبر 30 ہے جس میں پروردگار عالم نے ارشاد فرما رہا ہے کہ وما تشاؤون الا ان يشاء الله ان الله كان عليما حكيما. پروردگار کہہ رہا ہے کہ اور تم لوگ تو صرف وہی چاہتے ہو, یعنی آپ لوگ کا منشا یہی ہے جو پروردگار چاہتا ہے جی. یعنی آپ کی چاہت, آپ کی مشیت صرف مشیت پروردگار ہے. بے شک خدا ہر چیز کا جاننے والا اور صاحب حکمت ہے جی. یوں تو انسان کو آزاد اور صاحب اختیار اللہ نے بنا رکھا ہے. بجائے اس بات یہ تو کہا کہ تمہارا دل چاہے تو شکر نعمت کرو, چاہے تو تم کفر نعمت کرو. لیکن کچھ خدا کے ایسے بندے ہیں جی, ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے ارادے اور اختیار کو مکمل طور سے مشیت الہی کا پابند بنا رکھا ہے. یعنی انسان کو اللہ نے اختیار دے دیا ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے جو اچھے افراد ہوتے ہیں عباد اللہ بندگان خدا میں نیکوکار افراد جو ہوتے ہیں, اہل بیت اتحاد جو ہوتے ہیں, وہ مشیت الہی کے پابند رہتے ہیں, مشیت الہی کے پابند رہتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ آپ دیکھیے نبی کے بارے میں یہی تو پروردگار نے کہا کہ میرا حبیب کچھ کہتا ہی نہیں, کچھ کرتا ہی نہیں جب تک کہ وحی پروردگار نہ ہو جی, ہے نا. جب تک کہ اللہ کی طرف سے وحی نازل نہیں ہوتی, نبی جو ہے کوئی کام کرتا ہی نہیں ہے. یعنی یہاں تک جملہ جو ہے درمیان میں کہتا چلوں کہ اللہ نے کہا قل انما انا بشر مثلکم, اے میرے حبیب تمہیں آپ اعلان کر دیجئے کہ میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں, لیکن یوحا الیہ میرے پر وہی نازل ہوتی رہتی ہے کہ انما الہکم الہ واحد, کہ بے شک تمہارا پروردگار ایک ہے. تو اب آپ یہاں پہ ایک جملہ میں کہتا ہوں عام طور پہ کہ جب بشریت کا اعلان کرنا تھا, جبکہ سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہماری طرح ایک انسان ہے, ہماری طرح کھاتے ہیں, ہماری طرح پیتے ہیں, ہماری طرح یعنی چلتے ہیں, ہماری طرح سوتے ہیں, ہماری طرح لیٹتے ہیں, سب دیکھ رہے ہیں, لیکن اللہ جب حکم دے رہا ہے تب جناب نبی کریم اعلان کر رہے ہیں, کیونکہ اللہ نے کہا کہ کہہ دو کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں, تو اللہ کے نبی نے اعلان کیا کہ میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں لیکن میرے پر وحی نازل ہوتی ہے, تو فرق تو کچھ ہے نا جی. میں تمہاری طرح بشر تو ہوں لیکن میرے اور تمہارے میں ایک فرق ہے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ میرے پر وحی نازل ہوتی ہے. اب وحی جو ہے یعنی یہ نازل ہوئی کہ تمہارا پروردگار ایک ہے, اور مختلف احکامات جو ہے نازل ہوتے ہیں جو پورا قرآن ہے وحی جی. الہی کا. تو اب یہاں پر جو ہے میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں کہ نبی کو جب اللہ کا حکم آیا تب اعلان بشریت کیا ہے, تو اعلان ولایت علی کے لیے کہ اللہ نے حکم نہیں دیا ہے یقینا,
तो ये अपनी मर्जी से करते हैं। अपनी मर्जी से जब बशरियत का ऐलान न कर सके नबी तो विलायत अली का ऐलान कर देंगे, और तभी तो अजाब इलाही में वो शख्स मुतला हो गया जिसने शक किया था नबी के कौन में। बहरहाल तो अब यहाँ पे जो है मुतवज्जे करना है कि अल्लाह ये कह रहा है कि आप कुछ नहीं चाहते मगर ये कि जब तक मशीयत परवरदिगार ना हो, यानी ये अफराद ऐसे होते हैं जो अपने को पाबंद मशीयत परवरदिगार है, यानी अब चाहेगा तो अहले बैत अतार में कोई भी हो मौला कायनात है तब भी मशीयत परवरदिगार के पाबंद है। जनाब इमाम हुसैन सलाम भी मशीयत परवरदिगार के जो है पाबंद है। जैसे आवाज गायबी आई बस हुसैन बस मशीयत के पाबंद हुए नहीं हो गए, हो गए नहीं हो गए, तलवार न्याय में रख ली जंग रोक दी। ये है कहते कि पाबंद के मशीयत मशीयत के पाबंद, यानी बस जितना कहते हैं हुक्म था उतना किया उसके बाद रोक दिया। तो मसला हर इमाम ने यही कहते कि सिलसिला कायम रहा। बहरहाल तो वही परवरदिगार कह रहा है कि यूं तो इंसान आजाद है साहिब इख्तियार है मगर कुछ बंदे ऐसे होते हैं अल्लाह के जो अपने को मशीयत इलाही के पाबंद बना देते हैं और उसकी मर्जी के खिलाफ सोचने का भी इरादा नहीं करते। यानी आप देखिए कि कोई भी एक लम्हा भी मर्जी खुदा के बगैर उनका नहीं गुजरता। मैंने एक मिसाल आपको दी थी वही जंगे खंदक का वाकया, जबकि ऐसे हालात पैदा हो गए, यही उनके किरदार का कमाल है और उनकी अजमत का बेहतरीन नमूना है अहले बैत अतहार का। तो वही करें इस मकाम पर अहले बैत अतहार का एक कमाल कमाल यह है कि मशीयत इलाही का पाबंद जो है अपने को मानते हैं करार दिया गया है, और वाकई यही एक बंदे का कमाल किरदार है कि वह अपने को अपने मालिक के हवाले कर दे, यानी अपने को अपने हवाले यानी तमाम उमूर को अल्लाह के हवाले कर दे। इसीलिए आप देखें इमाम हुसैन सलाम ने करबला के मैदान में क्या कहा, रज़म बे क़ज़ाही, ये तो कहा ना कि मैं राजी हूं क़ज़ाए परवरदिगार पर, फैसला जो अल्लाह का है उसी पर राजी हूं। यानी हमारी मर्जी कुछ नहीं है, जो अल्लाह की मर्जी वही है हमारी मर्जी। हम रज़म बे क़ज़ाही व तस्लीम लिअम्रे, हम तस्लीम है किसके लिए, उसके हुक्म को तस्लीम है, जो उसने कहा वो उसको हमने किया। ला माबूद सिवा, उसके अलावा कोई माबूद ही नहीं है। तो अब आप गौर करें कि ये चीजें हमें मुतवज्जे कर रही हैं कि हमें कैसे जिंदगी बसर करनी है, और उसके बाद जो है इनका किरदार ये होता है कि अपने तमाम उम्र को अल्लाह के हवाले कर देते हैं। यही मोमिन की निशानी में से एक निशानी है। उसका मकसद ये है हरगिज नहीं है कि मशीयत इलाही उनकी मर्जी के ताबे है, ये मतलब तो ही ना कि अल्लाह की मशीयत जो है अहले बैत की मशीयत के ताबे हो जाए, ताबे नहीं है, ताबे माने पैरोकार, पैरोकार नहीं है। ये अहले बैत अतहार अल्लाह की मर्जी के पाबंद हो जाते हैं जब, तो अल्लाह इतना अल्लाह पर इतना मतलब कि यानी एतमाद करते हैं ये और तवक्कुल भरोसा करते हैं कि नतीजे में इनका हर अमल जो है परवरदिगार की मशीयत के मुताबिक होता है। तो जब मशीयत परवरदिगार के मुताबिक रहता है तो अल्लाह भी जो है जाहिर से बात है इनके अमल को अपना अमल करा देता है, अपना अमल करा देता है। यानी यहां तक कि जो है नबी ने कंकरियां फेंकी तो अल्लाह ने क्या कहा, मा रमैत इज रमैत वलाकिन अल्लाह रमा, अल्लाह ने कंकरी फेंकी है, यानी फेंकी नबी ने जी, अल्लाह कह रहा हमने फेंकी। कहीं हालत हालत नमाज में जकात देते हैं जी, तो आयत आ जाती है, मतलब आयत आ जाती है। तो मतलब कहने का यह है कि अल्लाह जो है इनके अमल को देख रहा है, इनके किरदार को देख रहा है कि इनका हर लम्हा लम्हा जो है मर्दी परवरदिगार के मुताबिक है। तो इतना जो है कहते इत्मीनान है परवरदिगार को कि जो भी करेंगे मर्दी परवरदिगार के मुताबिक करेंगे। तो अब जो है इन ये कह सकते हैं हम लोग कि जो मशीयत मशीयत परवरदिगार है वही मशीयत अहले बैत की है, जो अहले बैत की मशीयत है वही जो है अल्लाह की मशीयत है। क्यों? क्योंकि अहले बैत अतहार जो है वो सोच ही नहीं सकते जो अल्लाह की मशीयत के मुताबिक ना हो। ये देखिए यानी ये वो शख्सियत हैं कि जिनसे तरके औला तक नहीं होता। बिल्कुल अहसंत ताबे है, यानी ये नहीं कह सकते ये इसका मकसद ये हरगिज नहीं है कि मशीयत इलाही उनकी मर्जी के ताबे है कि खुदावंद बंदे का ताबे नहीं हो सकता। ये सब बंदगाने खुदा है, वरना खुदा की खुदाई जो है ये खत्म हो जाएगी। वो बंदे के ताबे हो जाएगा तो क्या मतलब है भाई, बंदे के ताबे अगर अल्लाह हो जाए तो इसमें खुदाई कहाँ रहेगी फिर। और ये और बात है कि वो अपने बंदे की लाज रखते हुए उनकी मर्जी को के मुताबिक काम अंजाम दे देता है कि
तो इस बंदे की मर्जी असल में मर्जी परवरदिगार ही होंगी। यही तो मसला है कि शहजादी फातिमा ने कह दिया कि तुम्हारे कपड़े दर्जी के यहाँ हैं, तो इस जुमले की अल्लाह ने लाज रखकर रिजवान जन्नत को दर्जी यानी लाज रखी। यही रहे दूसरी बात मैं आपके सामने अर्ज कर दूं, अब्दुल मुत्तलिब जी चलिए ये अहले बैत अतार हो गए जी। हम एक अब्दुल मुत्तलिब के जो नमूने अमल पेश कर देते हैं। अब्दुल मुत्तलिब कौन? नबी के दादा, नबी के दादा हो गए, अली के दादा। तो अब उस जमाने में अबरहा का लश्कर आया, किस लिए आया? खाने का काबा उठाने के लिए, बड़े बड़े हाथी आए खाने का काबा उठाने के लिए। इनका ऊंट जो था अब्दुल मुत्तलिब का, जनाब अब्दुल मुत्तलिब का, वो लश्कर ने जो है छीन लिया, ऊंट लेके चला गया। तो ये सरदार के पास गए और जाके कहा कि तुम्हारे लश्कर ने हमारा ऊंट ले लिया है, हमें जो है मेरा ऊंट वापस कर दो। वो ताज्जुब से कहने लगा, तुम्हें ऊंट की परवाह, छोटी चीज, और तुम्हें खाने काबे की परवाह नहीं है जिसको हम ढाने के लिए जा रहे हैं? तवज्जो कीजिएगा, यानी आप देखिए कि परवरदिगार किस तरीके से इनकी इनकी जबान के लाज रखता है। तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, देखो ऊंट मेरा है, मैं ऊंट का मालिक हूं, अना रब्बुल इबिल, मैं जो है ऊंट को परवरिश करता हूं, ऊंट को पालता हूं, ऊंट का मालिक मैं हूं। वलहु रब्बुन, लेकिन उस खाने का भी एक रब है, उस घर का भी एक रब है, जिस यानी कहने का मतलब है कि जिस तरह मैं अपने ऊंट का ख्याल कर रहा हूं उसी तरह उस घर का भी ख्याल करने वाला एक है, उस घर का भी एक परवरदिगार है। अब आप गौर करें, ये खासुल खास बंदे में शामिल है जिसके नतीजे में यह बात सामने आ गई कि अल्लाह ने इनकी जबान के लाज रखकर कुरान क्या कह रहा है, तरमीहिम बेहजारत मिन सिज्जिल है। अब उसके बाद परवरदिगार ने जो है अबाबील के जरिए छोटी छोटी कंकरियां, छोटे छोटे परिंदे, एक चोंच में, एक दोनों पंजों में, एक एक, एक तीन तीन जो है कंकरियां लेकर अबाबील, जो छोटा छोटा परिंदा है, उसने जो है हाथी पर हमला शुरू कर दिया अल्लाह के हुक्म से, और छोटी कंकरी, हाथी बड़े बड़े, कुरान कहता है कास्विम माकूल, ये लोग ऐसे हो गए चबाए हुए भूसों की तरह हो गए, है ना, ये हुआ नहीं हुआ, चबाए भूस। तो मतलब कहने का ये परवरदिगार बताना चाह रहा है, वरना परवरदिगार क्या करता, हाथी से बड़ा पत्थर जो है ऊपर फेंक देता, फेंक देता। लेकिन कहा नहीं, छोटी से कंकरी में इतनी ताकत में पैदा कर दूंगा कि बड़े बड़े हाथी जो है भस्म हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो आप गौर करें, ये अल्लाह जो है किसकी जबान के लाज रख रहा है? यकीनन अब्दुल मुत्तलिब की, है ना जी। तो ये मतलब थोड़ी ना कि अब्दुल मुत्तलिब के पैरोकार बन गए, परवरदिगार नौज़ुबिल्लाह खाका मैदान, नहीं, इनकी जबान के लाज रखी। ये बंदगान खुदा में से है, ये अहले बैत यानी मोमिन है, ईमान वाले हैं, अल्लाह के मानने वाले हैं, तो इनकी जबान के अल्लाह ने लाज रखी अब्दुल मुत्तलिब की, और नतीजे में खाने काबा को बचाने के लिए इनके ऊपर जो है कंकरियां फेंक चुकी हैं। बहर तो अब आप गौर करें कि यहाँ पर यानी लाज रखी जाती है, परवरदिगार इन बंदों की लाज रखता है। अब देखें तीसवीं आयत जो आपके सामने अभी बताई गई आपको, इसमें आजादी की तरफ मुतवज्जे किया जा रहा है जी, कि आजादी इनके पास पाई जाती है, कि ये अपने को पाबंद बना देते हैं, अपने खुद से पाबंद बनाते हैं, इख्तियार इनके पास जी। और 31वीं आयत देखिए परवरदिगार क्या कह रहा है, युदखिलु मन यशाउ फी रहमतिही वज़्ज़ालिमीन अअद्दा लहुम अज़ाबन अलीमा, यानी कह रहा है परवरदिगार कि वो जिसे चाहते हैं, कौन? ये लोग जिसे चाहते हैं अल्लाह, जिसे चाहता है अल्लाह, अच्छा, जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। जब ये अल्लाह की मस्जिद के पाबंद हो गए तो अल्लाह अपनी रहमत में इनको शामिल कर लेता है। यानी जो वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है, और उसने जालिमीन के लिए दर्दनाक अजाब मुहैया कर रखा है, जुल्म करने वालों के अल्लाह ने अजाब मुहैया कर रखा है। तो आप गौर करें कि 30वीं आयत जो है इसमें आजादी का तस्करा है, कि ये अपने को जो है मशीयत इलाही के पाबंद बना लेते हैं, इख्तियार इनके पास है। और 31वीं आयत जो मौजूद है, ये मशीयत के पाबंद जबर व तफवीज दोनों की खुली हुई तरदीद है। यानी 31वीं आयत ये बता रही है कि ना इनके पास जबर है, जो आपने कहा कि अल्लाह यानी जबरदस्ती अल्लाह थोड़ी करवाता है इनको जी।
और ना ये कि जो है इनको इख्तियार दे दिया कि लो तुम्हारे पास ताकत है जो चाहो कर लो, बल्कि बहना बहन मामला है, दरमियानी मामला है, जो मैं बार बार कह तस्करा करता हूँ, अगर चाहो तो करो जी। और इस अमर का ऐलान है कि मसला बहन बहन है, बहना बहन है, दरमियानी है, और उसकी ताकीद आखिरी आयत में बयान की गई है। तो आप गौर करें कि परवरदिगार कह रहा है कि आज जालिमीन के लिए जो है अल्लाह ने क्या करा है, दर्दनाक अज़ाब मुहैया कर रखा है। तो अहले बैत अतहार ने और बंदगान खुदा ने अपनी तमाम उमूर को, अपने तमाम जिंदगी के जो है उमूर को अल्लाह के हवाले कर देते हैं, मशीयत इलाही के पाबंद बना देते हैं। तो अब जो है अल्लाह इनके जबान की लाज रखता है और उसके मुताबिक जो है अमल करता है, उसके लाज रखते हुए। और उसके बाद जो है सबसे अहम मसला है कि अपनी रहमत में शामिल कर देता है और जालिमीन के लिए अल्लाह ने अज़ाब मुय्यन कर रखा। अब आप देखिए कि जालिमीन के लिए अल्लाह ने किस तरह का अज़ाब मुय्यन कर रखा है। बस मैं फिर सवार बता देता हूँ कुरान की आयतों के जरिए, मैं कुरान की आयत भी नहीं पढ़ूंगा क्योंकि वक्त का तकाजा नहीं है। देखिए अब अल्लाह इंतकाम देता है जो बुरे अफराद होते हैं, जो जुल्म करता है, अल्लाह जो है बहरहाल उसका यानी बदला लेता है, उसका इंतकाम लेता है इस तरीके से कि अजाब नादिल करके ताकि दूसरे लोग उससे इबरत हासिल करें। कभी गर्क करने गर्क कर देता है, जैसे जनाबे रूह नूह की कौम को गर्क कर दिया परवरदिगार ने। उसके बाद परवरदिगार यानी जमीन में धंसा देता है, जैसे कारून को धंसा दिया जी, ठीक है, धंसता चला, जैसे शत्तात की जन्नत को धंसाया जी, जन्नत खत्म हो गई जी। इसी तरह जो है परवरदिगार जो है कभी खौफ और दहशत में डाल देता है जो तौहीद के यानी मुनहरिफ हजरात होते हैं, जो अहले शिर्क में शामिल हो जाते हैं, उनको परवरदिगार जो है खौफ और दहशत में डाल देता है जिससे खत्म हो जाते हैं। जैसे मिसाल हमने आपको दी थी अभी कि जनाब हूद की कौम को ऊपर से एक चिंगार आई, चिंगारे में हैबतनाक आवाज जिससे खौफ दहशत पैदा हो गई और वो अपने घर ही में मर गए, घर से बाहर भाग नहीं सके, वहीं खत्म हो गए। ये नमरूद जैसों को ले लें, हाँ नमरूद को देख दिया जी, नमरूद और फिरौन को देख दिया जी, और गुमराही और सरगर्दानी में डाल देता है परवरदिगार। पर कभी कभी जो है यानी इन जैसे कुरान में कह रहा है सूरह बकरा में, फी कुलूबिहिम मरदुन, इनके दिलों में मरज है, फज़ादहुल्लाहु मरदा, अल्लाह इनके मरज को और इजाफा कर देता है। यहाँ मरद से मुराद निफाक है। अच्छा। जो मुनाफिकीन होते हैं अल्लाह उनको ऐसे हवाले करता है, छोड़ देता है इनके ऊपर सबसे बड़ा यानी परवरदिगार की तरफ से जो यानी जालिम तो हैं ये, क्योंकि जो है दिल में जो है वो जबान पर नहीं है, जो जबान पर है वो दिल में नहीं है। नतीजे में जो है अल्लाह इनको इसी तरह छोड़ देता है, उन्हीं के हवाले कर देता है, नतीजे में वो गुमराही में पड़े रहते हैं। उसके बाद जो है परवरदिगार जो है मादी नुकसान के लिए सिस्टम रहता है। कभी जो है मिसाल पर जो है यानी किसी की फसल जल गई है उसके ऊपर, कभी जो है पानी बरसा उसमें जो है पूरी फसल बह गई, कभी जो है इंसान बह गया, तमाम चीज़ें जो है परवरदिगार मादी नुकसान करता है करता है ताकि जो है लोग इबरात हासिल करें। और उसके बाद जो है कभी कभी हुदूद और ताज़ीरात मुय्यन करता है। हुदूद ताज़ीरात का मतलब यह है कि जैसे कोड़े जो है लगाना, इस्लाम ने कहा कि शराब पीने वाले को जो है 80 कूड़े लगाओ, तो ये भी जो है एक तरीके से परवरदिगार जो है उनके लिए यानी इबरत के लिए रखता है। और कभी जो है जंग में हलाक कर देता है, वो होता है बताए जब जंग में इंसान गया हलाक हो गया। और कभी जो है कहते कि अल्लाह जो है हद धर्मी की बुनियाद पर जो है ये लोग यानी जब आगे बढ़ते हैं तो अल्लाह इनकी हद धर्मी की बुनियाद पर जो है इनके ऊपर अज़ाब नाज़िल करता है। खुलासे कलाम ये है कि अल्लाह के अज़ाब नाज़िल करने के दुनिया में मुख्तलिफ जो है तरीके हैं। कभी आंधी आ गई, जैसे अल्लाह ने यह भी कहा कुरान में कि इतनी सख्त आंधी आई कि उसी में जो है वो लोग खत्म हो गए, तूफान आंधियां, ये सब जो है बाकायदा तस्करा कुरान में मौजूद है। उसके लिए अलग एक अज़ाब के लिए अगर एक चैप्टर अलग हो जाए तो उसमें आप देखिएगा कि मुख्तलिफ जो है पहलुओं से जो है परवरदिगार अज़ाब रखेंगे इंशाल्लाह। इसके लिए भी एक तो इसलिए जो है तमाम बातों पेश नजर यहाँ पे एक जुमला कह के बात को खत्म कर रहे हैं कि देखिए ये सूरह दहर जो है अहले बैत अतहार के फजाइल में नाज़िल हुआ और अल्लाह ने जो है यानी जो मुतवज्जे किया खुलासे कलाम ये है कि अहले बैत के मरातिब जो है इतने आला हैं कि अल्लाह ने जो है इनके लिए यानी जन्नत में वो तमाम नेमतें रखी है जजा के तौर पर, लेकिन उसके अलावा जो है इनकी इनका अमल जो है काबिल कद्र है, काबिल शुक्र है, इनका मरतबा आला है सबसे। और उसके बाद दूसरी बात यह है कि इनकी यानी जो मर्जी होती है वो अल्लाह की मर्जी होती है, ये अपने को अल्लाह की मशीयत के पाबंद बना देते हैं जिसके नतीजे में जो करते हैं वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करते हैं, और इनकी बात के लाज परवरदिगार रखते हुए वो तमाम उमूर को अंजाम देता है।
उसके बाद जाएगा तो सबसे अहम मसला यह है कि अल्लाह अपनी रहमत में इन सबको शामिल कर देता है जो अल्लाह वाले हुआ करते हैं, और जालिमीन को परवरदिगार जो है अज़ाब मुहैया। ये तमाम पूरी गुफ्तगू खुद निचोड़ है। यकीनन आगा ये अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम का ही करम है कि जो इनकी मर्जी होती है वही अल्लाह की मर्जी होती है। हमारी जिम्मेदारी क्या है फिर? हमारी जिम्मेदारी यही है कि हम अहले बैत के बताए हुए रास्ते पर चलें और उनके जो बयान करदा दुरूस जो हम तक मुंतकिल किए गए हैं उस पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अल्लाह उसमें मदद करेगा और इजाफा करेगा। हम सब आइए मिलकर दुआ करते हैं कि पालने वाले हम सब को अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के जो बयान करदा दुरूस हैं उन पर अमल पैरा होने की तौफीक बरहमत फरमाए। आगा बहुत बहुत शुक्रिया, आप मुसलसल आपने 30 दिन इस प्रोग्राम में हिस्सा और खिदमत की, और नाजरीन के लिए जो आपने जिस तरीके से तफसीर बयान की है बच्चे भी इससे इस्तेफादा करा है, बच्चों ने भी, और सब आपके लिए दुआगो हैं। हम सब मिलकर इस माह मुबारक रमज़ान की आखिरी रात है, इस आखिरी रात में जो दुआ होना चाहिए, जो दुआ का हक है वो आप अदा कर दें ताकि मोमिन इससे इस्तेफादा कर सकें। परवरदिगार आलम की बारगाह में यही दुआ है कि इस माह रमज़ान की जो बरकतें हैं और रहमतें हैं वो हमेशा हमारे लिए जो है यानी पूरे साल जो है दायमी तौर पर और बरकरार रहे, और अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए और इबादतों को कबूल फरमा परवरदिगार, और तमाम मोमिन मोमिनात और मोहिबान अहले बैत जहाँ पे भी हम उनकी इज्जत और जान और माल की हिफाजत फरमा परवरदिगार, अदल इंसाफ की हुकूमत कायम कर और इमाम के आवान अंसार में शुमार फरमा। और परवरदिगार सबसे अहम मसला यह है कि अपने यानी आखिरी इमाम जो पर्दे गैर में मौजूद हैं उनके ज़रिए हम सब की हिदायत फरमा और इमाम के ज़ुहूर में ताजिल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन बिहक़ ताहा व यासीन। नाज़रीन इस प्रोग्राम को जो कि तफसीर कुरान प्रोग्राम का नाम है इसे अगले साल के लिए मुलतवी किया जाता है। इंशाल्लाह अगले साल जो आने वाला साल है उसकी पहली रमज़ान को लेकर हाजिर होंगे एक बार फिर आपकी खिदमत में। आपसे गुजारिश ये है कि अगर आप इसे YouTube पर देख रहे हैं तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये गौर फिक्र के साथ प्रोग्राम दिखाएं ताकि बच्चे इससे इस्तफादा करें, और आप भी सूरे पर सूरे दहर पर गौर फिक्र करेंगे। शुरुआत में जिस तरीके से सूरे की आयत हैं अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के लिए बयान किया है, और आखिर में जो ज़ालिमीन पर आकर सूरे ने जिस तरीके से बयान किया है कि आयत किस तरीके से आगा ने जो बयान किया है उसको आप ज़रूर ज़रूर देखें यूट्यूब पर आकर। फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले साल के लिए। अब अपने मेज़बान ज़ैन रिज़वी को दिए इजाज़त, इस उम्मीद के साथ फिर हाज़िर होंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।